वेलकम टू माय नवरात्रि सीरीज डे 1। और किसी भी चीज़ की शुरुआत तो मीठे से ही होनी चाहिए। तो आज मैंने बनाई थी सीताफल की रबड़ी। ये इतनी टेस्टी बनी थी। व्रत में अक्सर हम बहुत मीठा खाना अवॉइड करते हैं, तो ये एकदम बहुत हल्की मीठी थी। मैंने इस रबड़ी में केवल 2 चम्मच गुड़ पाउडर का यूज़ किया था। सीताफल खुद में इतना मीठा होता है कि हमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने सीताफल को चॉपर में डाल के थोड़ा सा घुमा लिया था। ये सबसे आसान तरीका है उसके बीज और पल्प को अलग करने का। उसके बाद मैंने छलनी से छान के इसका पल्प अलग कर लिया था। उसके बाद मैंने 1 लीटर दूध में थोड़ा इलायची पाउडर और 2 चम्मच गुड़ पाउडर डालकर अच्छे से पका लिया था, जब तक वो अपनी क्वांटिटी में आधा नहीं रह गया। उसके बाद इसको अच्छे से हम ठंडा कर लेंगे। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो हम सीताफल के पल्प में इसको ऐड करेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। उसके बाद मैंने केसर वाला दूध, पिस्ता, बादाम इनसे गार्निश की थी। अगर आपके पास टाइम है तो इसको फ्रिज में रख दें, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा।